नमस्ते गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स मो नीलाचल परिडा ओडिशा पोल्ट्री फार्म चैनल आउ गोटे अध्याय को आपण स्वागत। वर्षा दिने कुकुड़ा फार्म केमती केयर टेकिंग नवा तार 4 नंबर पार्ट रे आमे कथा हेतिले फीड रूम को केमती आमे मैनेज करबा। वर्तमान कथा बा वर्तमान फार्म रे आमे जो फीड दबा ताकू केमती मैनेज करिक फीड दबा ता ऊपर आमे कथा बा। एथरे नंबर 1 पॉइंट आसी आपण क्लाइमेट हिसाब रे फीड दियंतु। देखिए जदि क्लाइमेट टिके सुखिला अछि ताले आपण फीड को जेमती दुईटा भाग करी दउचंदी दे परिबे सकाळ थरे संध्या थरे। जदि क्लाइमेट आपन खराब अच्छी जदि वर्षा रेगुलर होची ताले फीड को 3 ରୁ 4 भाग करी दियंतु। या द्वारा कौन हम जदि अधिक वर्षा फार्म भीतर पानी पसला बा छिंचड़ा पसला ताले हमर बहुत कम परिमाण रे फीड खराब होबार संभावना अछि। 2 नंबर जिंस आपण फीडर रे फीड पकेया पूर्व फीडर को भलाय सफा करी देखंतु। सफा करी देखंतु माने कोन लीटर पड़िथिबो ताको सफा करंतु किंबा फीडर दरे छिंचड़ा पानी हो कि कौट जो लिकेज अच्छे से पानी पड़ी के फीडर होता थो ताको भी सफा करंतु किंबा जदि डस्ट पार्टिकल रही जाइए 2-4 घंटा ताले सोडा भी बतरी जाइथिबो सेतिर फंगस हबार संभावना अछि ताको सफा करिक आपण फीड दियंतु। 3 नंबर जिंस सबले फीड देला बेले फीडर को एडजस्ट करंतु। फीडर रे 3टा एडजस्ट पॉइंट थाउची आपण देखिते फीडर बॉडी देहरे 3टा एडजस्ट पॉइंट थाउची जोथरे फीड फ्लो को बढ़े हबो कमे हबो। फीड फ्लो को सबले कम रखंतु काहेकि ना वर्षा दिने बाड़ अधिक थर फीड पाखु जाती। फीड फ्लो जदि आपन अधिक थी से दाना खाई सारा पर दाना सब तले पकेबे। एंड 4 नंबर जिनस सब गुड़ाक फीडर रे गोटे परिमाण रे फीड दियंतु। ये केवल वर्षा दिन पर नहीं सब दिन आप फीड को 2 भाग करूँ 3 भाग करूँ 4 भाग करूँ किंतु सब फीडर रे जेमती गोटे परिमाण फीड रहिबो तापर ध्यान दियंतु। 5 नंबर जिनस सबले ध्यान रखिए मु बारंबार भी ये जिनस कहि आसी आमे जो फीडर रे फीड दउछन से समय फनेल रे हमर किछि डस्ट लागि जाय ताको सब बेले आपण डस्टिंग करंतु भलाय सफा करंतु कहिना ए रे बहुत मॉइस्चर थाउची से जदि फंगस तयारी करबो से फंगस गुडा दाना देहरे जायगिरी हम बाड़ देहु जी। 6 नंबर पॉइंट जदि फार्म एरिया रे आपण पवन रो गति बदलिला पवन जदि स्पीड हैला ताले फीड ऑफ करंतु। फीडर ऑफ करिया द्वारा मुख्यतः 3टा फायदा हो। प्रथम फायदा फीडर बाड़ देहरे बाड़े बेले बेले बाड़ मर जाती से बची फीडर रे दाना थिले सी ओजनिया हम सी जदि स्पीड रे स्विंग कला ताले बाड़ देहरे बाड़े बाड़ मरियार संभावना था। 2 नंबर पॉइंट फीडर रे जो फीड थी स्विंग कले फीडर हलिले से सब तले पड़ी नष्ट होबार संभावना अच्छे। 3 नंबर साइड रे आमर जो फीडर अच्छा से सब फीडर आम सब तलू गोटे पाखापाखि गोटे फुट तले रखुच्च जो छिंचड़ा पानी आसो से फीडर सबको ओदा कर संभावना अच्छे से फीड ऑफ कर दिंतु फीडर को ऊपर को टेकी दिंतु। 7 नंबर पॉइंट जोठी आपण जानिचंदी वर्षार गतिपथ को देखिए आपण जदि भाबुचंदी फार्म एरिया रे राति रे इलेक्ट्रिसिटी प्रॉब्लम होची बहुत गुड़े जगह वर्षा अधिक गले इलेक्ट्रिसिटी प्रॉब्लम हुए किंबा जदि कोड पोल फोल वायर छिड़िला सेठी भी आपण इलेक्ट्रिसिटी प्रॉब्लम हुए से जगह आपण ध्यान रखंतु अंधार हवा पूर्व फीडिंग दे दिंतु बाड़ या द्वारा राति रे पूरा एम्प्टी स्टमक रहबनी तां ग्रोथ रे कोनोसी प्रॉब्लम होबनी। 8 नंबर पॉइंट जदि फार्म एरिया रे आपण इलेक्ट्रिसिटी प्रॉब्लम होची आपण जानिचंदी आज टिके अधिक वर्षा हो जाई करंट जीवार संभावना अछि ताले संध्या पूर्व बाड़ को प्रॉपर डाइट रे आपण फीड दे दिंतु। यार फायदा कौन हम ना बाड़ आमर एम्प्टी स्टमक रहबनी आ ग्रोथ ऊपर कोनोसी हांपेर होबनी। 9 नंबर पॉइंट बहुत जरूरी एथि जे काहेकि ना वर्षा दिने बाड़ टिके अधिक फीड खाते प्राय लोक ओवर फीडिंग कर दियंती। जदि आपनकर खाता बा चार्ट रू अधिक फीड दउचंती ताहले झाड़ा हबार संभावना अछि। एक्स्ट्रा बॉइट आपण किछि पाइबेनी सब बेले खाता हिसाब रे बा आपनकर चार्ट हिसाब रे कैलकुलेशन करी फीड दियंतु ओवर फीडिंग बाड़ को करांतु नै। 10 नंबर सबुठ जरूरी पॉइंट समस्त जानिबा पॉइंट कौन सी कारणवशत जदि आमर क्लाइमेट खराब हो कि इलेक्ट्रिसिटी प्रॉब्लम हो बाड़ जदि आमर किछि समय पई ड्राई अछन जदि कम से कम 8 ରୁ 12 घंटा जदि आम बाड़ ड्राई अच्छे ताहले आपण तांको प्रथमे फीड दियंतुनी प्रथमे तांको पानी दियंतु बाड़ किछि मात्रा पानी पी सारा पर तांको सफिशिएंट फीड दियंतु। जदि आपण स्टार्टिंग रो तांको फीड सफिशिएंट दे दोचंदी प्रॉब्लम कौन हो ना बाड़ मानकर इंडाइजेशन हवा आरंभ हो। चलतो ये थिला बेसिकली आमर फार्म भितर फीड मैनेजमेंट करिवार 10टा पॉइंट उपरे 2 दिन है आमर वीडियो आसी पारनी आमर किछि मेडिकल कारण रू आम वीडियो पोस्ट करि पारनु। आशा करुच्ची आसंता टॉपिक आम जोटा नहीं आसवा जोटे सेकेंड सोर्स ऑफ एनर्जी आम फार्म केमती बंदोबस्त करिया जदि इलेक्ट्रिसिटी प्रॉब्लम है आम कौन कौन ता जगह बंदोबस्त करें आम बाड़ को लाइटिंग आउ फीडिंग बोली कौन कौन स्टेप्स नहीं पारिबा ता ऊपर आम वीडियो नहीं आसवा। चैनल को एत सुंदर भल पाइबा वीडियो को लास्ट जाके देखि विशेष धन्यवाद।